क्या आपने कभी गायों को ब्रा पहनते देखा है? सोच रहे हो गाय और ब्रा, ये क्या मजाक है? लेकिन भाई ये पूरी तरह सच है। ये किस्सा है साइबेरिया के ओमेकन विलेज का, जो दुनिया के सबसे ठंडे गांवों में से एक है। यहाँ सर्दियों में तापमान -60 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है। अब इतनी कड़क ठंड में समस्या ये होती है कि गायों के दूध उनके थनों में ही जमने लगता है। तो वहाँ के किसानों ने एक अनोखा तरीका निकाला। उन्होंने अपनी गायों को ऊन से बनी खास ब्राएं पहनानी शुरू कर दी। ये ब्राएं गायों के थनों को ठंड से बचाती है और दूध को जमने से रोकती है। सोचिए, गायें यहाँ सिर्फ दूध नहीं देती, बल्कि ठंड से फैशन सिखा रही है।